चीज है। हाँ देखिए ये चीज कटा हुआ है, ये हिल रहा है। ये चीज कटा नहीं रहना चाहिए। अच्छा ये हिलेगा नहीं। यहाँ पे शायद आपको आवाज़ सुनाई दी होगी गाइस, थोड़ी सी जर्किंग पे किस तरह से खटखट की आवाज़ आ रही है लेफ्ट साइड से टायर से। ये ख़राब हो चुका, तो ये नया आ चुका है, भैया के पास था यहाँ पे। तो ये दोस्तों वेलकम बैक टू अदर ब्लॉग। एंड अभी जो है मेरी टियागो की सर्विस की टाइम हो गई है और अभी सस्पेंशन से भी आवाज़ आ रही है, थोड़ी खटखट की आवाज़ आ रही है जर्किंग वगैरह में। तो वो सब भी मैं दिखवाने वाला हूँ गाड़ी में, और क्या प्राइस पड़ती है, क्या कॉस्ट आता है टोटल, वो सब मैं आगे आपको वीडियो में बताऊँगा। क्योंकि काफ़ी सारे मैंने वीडियो देखे हैं जिसमें प्राइस वगैरह का डिटेल नहीं दिया जाता है, तो पता नहीं क्यों नहीं बताते हैं। लेकिन मैं प्राइस के साथ बताता हूँ कि क्या क्या काम हुआ है। और अगर आप लोग टियागो से रिलेटेड और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे चले जाना, वहाँ पे काफ़ी सारे काम जो मैंने करवाए हैं, तो मैंने कोशिश किया है कि अच्छे से वीडियो बना करके अपलोड की हुई है। तो जा करके आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोग टियागो रखे हुए हैं तो आप लोग आइडिया ले सकते हैं मेरे चैनल पे जा करके। मैं सोच रहा हूँ कि अभी जाऊँ और जा करके बाहर में ही काम करवा लेता हूँ गाड़ी का। तो चलिए चलते हैं वहाँ पे और जा करके देखते हैं कि क्या क्या काम होने वाला है गाड़ी में। यहाँ पे शायद आपको आवाज़ सुनाई दी होगी गाइस, थोड़ी सी जर्किंग पे किस तरह से खटखट की आवाज़ आ रही है लेफ्ट साइड से टायर से। तो ये भी दिखवाना है अभी। शायद अभी मैं आ चुका हूँ और देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी गाड़ी लग गई है। बाकी और भी गाड़ी में काम हो रही है, तो इसकी वजह से अभी थोड़ा लेट होगा। वहाँ देख सकते हैं कि वहाँ पे काम हो रहा है। तो गाड़ी लगा दिया मैंने, अब देखते हैं धीरे धीरे इसका जो काम है वो होगा स्टार्ट। अब देखा जा रही सस्पेंशन से कहाँ से कुछ ही दिक्कत है, ये नहीं है खटखट करते है गाड़ी। गड्ढा में गिरला के बाद गड्ढा में थोड़ा सा मेन रोड पे भी खटखट खटखट आवाज़ कर रहा है। अभी यहाँ पे किसका काम हो रहा है? सस्पेंशन का। सस्पेंशन आवाज़ जो आ रहा है वो सस्पेंशन से ही आ रहा है ना। तो पहले का सस्पेंशन का काम होगा। बाकी क्या बोला उस्ताद जी, काची और खोलने के लिए क्या बोले हैं? स्टीयरिंग ब्रेक। स्टीयरिंग ब्रेक, उसमें भी थोड़ा सा आवाज़ है ना। हाँ उसी में आवाज़ है। हाँ तो ये दो चीज़ अभी दोस्तों जो खुलेगा यहाँ पे। बाकी मैं बताता हूँ कि क्या क्या चेंज होने वाला है। ये खराब है, खट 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 यही से मारा ना। यही चीज खराब है। खोलो, पूरा खुलेगा ना वो? हाँ खोलो, उसको निकालो। एकदम इरिटेट कर दिया गाड़ी चलाने में, हमको गाना तेज करके गाड़ी चलाया पड़ रहा। नहीं तो हम पूछ लिए थे उस्ताद जी से कि ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं ना है तेज चलाने में गाड़ी, तो बोला ना कोई दिक्कत नहीं है, चेंज करवा लीजिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अब दूसरे साइड खोल के चेक किया जा रहा है। उस साइड से चेकिंग हो गई है। क्या ख़राब था भैया? ये रियर रॉड, लीकन रॉड ना, ये रॉड जो है गाइस ये ख़राब हो चुका है उस साइड का। बाकी अब इस साइड का चेक करते हैं कि इस साइड में अगर कोई दिक्कत हो तो एक बार चेक करवा लेते हैं। यहाँ पे ज़्यादा कुछ दिक्कत था नहीं। ये जो है लिंक रॉड, ये तो ये लगा रहे हैं, और ये मैं आपको दिखा दूँ कि ये जो दोनों है ये ख़राब हो चुका है। और ये ख़राब कैसे होता है ये भैया से हम लोग जानते हैं। भैया एक बार बताइए ज़रा कि ख़राब कैसे होता है। ठीक है, खराब होता है गड्ढा ऊंचा में चलने के बाद। तो जैसे ये कैसे पता कैसे चलता है कि खराब हो चुका है वो बताइए। ये खोलने के बाद हाँ। ये चीज है। हाँ देखिए ये चीज कटा हुआ है, ये हिल रहा है, ये चीज कटा नहीं रहना चाहिए। अच्छा ये हिलेगा नहीं तो कटा हुआ नहीं है? रहना चाहिए। मतलब ज़्यादातर प्रॉब्लम अगर सस्पेंशन से हो तो इसी से होता है ना, इसी से खटखट आवाज़ आ रही है तो इसी से प्रॉब्लम हो जाती यही है। से है। तो यहाँ पे ये दोनों है जो चेंज कर दिया गया है, नया फिट हो रहा है, देख सकते हैं। एक साइड फिट हो गया है और एक साइड और जो है फिट करना है। बस इतना ही काम था। इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी, खटखट की आवाज़ कर रही थी।
मैं अभी घर पे आ चुका हूँ और लिंक रॉड जो है वो चेंज हो चुका है। तो गाड़ी तो भी सही चल रही थी और कुछ सामान जो और था वो लेकर के आना था, तो वो सब मैं लेकर के आ चुका हूँ। यहाँ पे ये देख सकते हैं कि ये रखी हुई है अभी, ये क्लच किट है और लिंक रॉड का जो है बूस्ट वगैरह है, वो सब मैं अभी नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा कि किस तरह से चेंज करवाना है। तो आज की जो ब्लॉग है यहीं तक रखते हैं। आई होप आप लोग को ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।